Good afternoon, students. Today we are starting exercise 9.3 in which we carry out multiplication of the monomials, binomials, expression. So, question number 1 is carry out the multiplication of the expressions in each of the following pairs. First one is we have to multiply 4p with q plus r. So, write solution is remove the comma and place the sign of multiplication. So it is 4p multiply q plus r. Write q plus r in bracket. On opening the bracket, 4p is multiplied with q, 4pq. 4p is multiplied then with r. Here plus sign is there, so put here plus sign and multiply 4p with r. So it is 4pr. Question number 2 is ab multiplied with a minus b. Remove comma and put the sign of multiply here. It is ab into a minus b. On removing the bracket, first you have to multiply ab with a. Place here minus sign, as there is a minus sign given, minus sign, and then multiply AB with B. A into A is A square B minus A, B into B is B square. So our answer is A square B minus AB square. Now the third question is A plus B multiplied with 7A square B square. A plus B into 7A square B square. On removing comma, we placed here sign of multiplication. 7A square B square ko hum multiply karenge A ke saath. 7A square B square into A. Put up here sign of plus plus 7A square B square into B. So dear student, A square into A becomes A cube. 7 is as it is. 7A cube B square plus here 7a square b square into b is b cube. So this is our answer. Fourth and fifth you have to do by yourself. Remember, in the fifth question, when 0 is multiplied with any number, the answer is 0. Now question number 2, complete the table. First expression, second expression, and we have to write the product here. So first expression is a. Then the second expression is b plus c plus d. We have to multiply a with this one. So a into b, ab, plus sign is there. So plus ac, a into c is ac, plus a into d. Our answer is ab plus ac plus ad. Now x plus y minus 5. Second expression is 5xy. We have to multiply this one. So 5xy into x is 5x square y, plus sign is there. 5xy into y is 5xy square. Then minus sign is there. Put up here minus sign. 5 into 5 is 25. 5 5s are 25xy. So our answer is 5x square y plus 5xy square minus 25xy. This is our answer. Now third one is first expression p, second expression is 6p square minus 7p plus 5. When p is multiplied with 6p square, p square becomes p cube. Then it is 6p cube, minus sign is there. 7p into p is 7p square plus 5 into p is 5p. Now question next one, 4p square q square is multiplied with q p square minus q square. Multiply 4p square q square with p square. P square into p square becomes p to the power 4. So it is 4p to the power 4 q square. Minus sign is there. Multiply 4p square q square with q square. It is 4p square q square into q square is q to the power 4. So this is our answer. Last one you have to do by yourself. Now question number 3. We have to find the product of a square into 2a to the power 22
into 4a to the power 26. Now we have to group like terms. On grouping like terms, here पहले हम क्या करेंगे, ब्रैकेट को रिमूव कीजिए और उसकी जगह हम मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे. ए स्क्वायर इंटू टू इंटू ए टू द पावर 22 इंटू फोर इंटू ए टू द पावर 26. नाउ लाइक टर्म्स को हम अरेंज करेंगे. लाइक टर्म्स आर टू फोर, टू इंटू फोर इंटू ए स्क्वायर इंटू ए टू द पावर 22 इंटू ए टू द पावर 26. नाउ डियर स्टूडेंट्स, बाय द लॉज ऑफ एक्सपोनेंट वी ऑल नो दैट एक्स टू द पावर एम प्लस एक्स टू द पावर एन इज इक्वल टू एक्स टू द पावर एम प्लस एन. वेन द बेस इज सेम एंड एक्सपोनेंट्स आर हियर, यू हैव टू राइट द साइन ऑफ मल्टीप्लाई. एक्स टू द पावर एम इंटू एक्स टू द पावर एन इज इक्वल टू एक्स टू द पावर एम प्लस एन. जब लाइक टर्म्स हैं, बेस सेम हैं, तो और यदि दो नंबर्स कैसे हैं, मल्टीपल में हैं, तो पावर का एडिशन हो जाता है, एक्सपोनेंट्स को हम ऐड करते हैं, सो इट बिकम्स एम प्लस एन. सो डियर स्टूडेंट, टू फोर ज़ा एट एंड एट टू द पावर टू प्लस 22 प्लस 26 विल बी देयर. 22 प्लस 26 प्लस 2 वी विल बी 50. सो आवर आंसर इज 8a टू द पावर 50. नाउ सेकेंड क्वेश्चन इज 2 अपॉन 3xy इंटू माइनस 9 अपॉन 10 एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर. अगेन ग्रुपिंग लाइक टर्म्स, 2 अपॉन 3 इंटू एक्स इंटू वाई इंटू माइनस 9. पहले हमने क्या करा है, वी हैव टू प्लेस साइन ऑफ मल्टीप्लाई, हमने बीच में मल्टीप्लाई का साइन लगाया है और लाइक टर्म्स को ग्रुप एक साथ लिया है. 2 अपॉन 3 इंटू माइनस 9 अपॉन 10, 3 वन ज़ा 3, 3 3 ज़ा 9, 2 वन ज़ा 2, 2 5 ज़ा 10, हियर इट इज़ माइनस 3 अपॉन 5, एक्स विथ एक्स स्क्वायर, एक्स इंटू एक्स स्क्वायर, वाई इंटू वाई स्क्वायर. एक्स इंटू एक्स स्क्वायर बी कम एक्स टू द पावर 3, हियर नो नथिंग इज देयर, इट मीन्स हियर इट इज़ 1, पावर इज 1, 2 प्लस 1 इज 3, हियर 2 प्लस 1 इज 3, सो इट इज़ एक्स क्यूब वाई क्यूब. नाउ क्वेश्चन नंबर 3, माइनस 10 अपॉन पी माइनस 10 अपॉन 3 पी क्यूज क्यूब इंटू 6 अपॉन 5 पी क्यूब क्यू. फर्स्ट ऑफ ऑल ग्रुप, ऑन ग्रुपिंग लाइक टर्म्स, माइनस 10 अपॉन 3 इंटू पी इंटू क्यू क्यूब इंटू 6 अपॉन 5 इंटू पी क्यूब इंटू क्यू, माइनस 10 अपॉन 3 इंटू 6 अपॉन 5, देन पी इंटू पी क्यूब क्यू क्यूब इंटू क्यूब. 3 वन ज़ा 3, 3 टू ज़ा 6, 5 वन ज़ा 5, 5 टू ज़ा 10, माइनस साइन इज देयर, 2 टू ज़ा 4, हियर नथिंग इज देयर, सो इट इज़ 1, 3 प्लस 1 इज 4, सो पी टू द पावर 4, क्यू टू द पावर 3 प्लस 1 इज 4, सो आवर आंसर इज माइनस 4 इंटू पी टू द पावर 4, क्यू टू द पावर 4. देन क्वेश्चन नंबर 4 इज एक्स इंटू एक्स स्क्वायर प्लस एक्स क्यूब प्लस एक्स टू द पावर 4, राइट इन दिस फॉर्म और डायरेक्ट यू कैन डू इट बाय द लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स. बेस इज सेम, देन पावर्स आर एडेड, सो एक्स टू द पावर 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4, ऑन एडिंग दिस नंबर्स वी गेट एक्स टू द पावर 10. नाउ क्वेश्चन नंबर 4, सिंप्लीफाई 3x इंटू 4x माइनस 5 प्लस 3 एंड फाइंड इट्स वैल्यू फॉर x इज इक्वल टू 3 एंड x इज इक्वल टू 1/2. फर्स्ट वन, 3x इंटू 4x माइनस 5 प्लस 3. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू मल्टीप्लाई 4x माइनस 5 बाय 3x. 3 इंटू x इंटू 4x प्लस 3x इंटू माइनस 5 प्लस 3. 3 फोर ज़ा 12, x इंटू x इज x स्क्वायर प्लस माइनस माइनस 3 फाइव ज़ा 15, 15x प्लस 3. नाउ वी हैव टू पुट x इज इक्वल टू 3. पुट द वैल्यू ऑफ x एज 3. सो इन दिस एक्सप्रेशन 12x स्क्वायर माइनस 15x प्लस 3 में हम x की वैल्यू 3 पुट करेंगे. 12 इंटू 3 स्क्वायर माइनस 15 इंटू 3 प्लस 3. 3 थ्री ज़ा 9, 12 इंटू 9 माइनस 15 थ्री ज़ा 45 प्लस 3. 12 नाइन ज़ा 108 माइनस 45 प्लस 3. सो ऑन सॉल्विंग दिस वन वी गेट 66. स्टूडेंट्स, हियर इट इज़ एक्स इज इक्वल टू 1/2. सिमिलरली ऑन सॉल्विंग दिस इक्वेशन वी आर हियर
ऑन 12x² माइनस 15x प्लस 3, यहाँ तक आपको सिमिलरली चलना है। और फिर यहाँ से हम लिखेंगे पुट x इज इक्वल टू 1/2, 12 × 1/2² माइनस 15 × 1/2 प्लस 3, 1/2² इज 1/4, 4 × 1 = 4, 4 × 3 = 12, माइनस 15/2 प्लस 3। सो इट इज़ ऑन सॉल्विंग दिस वी गेट माइनस 3/2। इफ़ यू हैव एनी कन्फ्यूजन्स यू कैन आस्क मी इन स्कूल टाइमिंग्स। सिंप्लीफाई a² प्लस a प्लस 1 प्लस 5 एंड फाइंड इट्स वैल्यू फॉर a इज इक्वल टू 0, a इज इक्वल टू 1 एंड a इज इक्वल टू माइनस 1। सो ऑन फर्स्ट वन इज a² प्लस a प्लस 1 प्लस 5। ऑन मल्टीप्लाइंग a विद दिस a² इज a³ प्लस a² प्लस a प्लस 5। पुट a इज इक्वल टू 0, प्लेसिंग 0 देयर, 0³ प्लस 0² प्लस 0 प्लस 5 ऑल बिकम 0 प्लस 5, 0 प्लस 5 इज 5। नाउ a इज इक्वल टू 1, एक यहाँ हमने सॉल्व करा है तो हमारे पास इक्वेशन आई है a³ प्लस a² प्लस a प्लस 5। सो यू हैव टू सॉल्व दिस वन ऑल्सो अप टू हियर हियर, देन पुट a इज इक्वल टू 1। ऑन प्लेसिंग a इज इक्वल टू 1, 1³ प्लस 1² प्लस 1 प्लस 5, 1³ इज 1 प्लस 5, 5 × 1 = 6, 7 and 8। सो नाउ क्वेश्चन नंबर 5, वी हैव टू एड p × p - q, q × q - r एंड r × r - p। फर्स्ट ऑफ ऑल मल्टीप्लाई दिस p × p - q, p × p = p² माइनस p³ प्लस q² माइनस qr प्लस r × r = r² प्लस माइनस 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 rp। नाउ इट इज़ पहले जो स्क्वायर वाले नंबर्स हैं उनको हम अरेंज कर लेंगे p² q² + r p² + q² + r² देन माइनस pq माइनस qr माइनस rp। सेकेंड क्वेश्चन इज एड 2x (z - x - y) and 2y (z - y - x). 2x को हम सॉल्व करेंगे, 2x × z = 2x(z) - 2x² - 2xy + 2yz (± will be - here). डियर स्टूडेंट्स पुट अप हियर माइनस प्लस माइनस माइनस 2y² देन प्लस माइनस माइनस 2xy। अरेंजिंग लाइक टर्म्स वी गेट -2x² - 2y² एवरीवेयर हियर पुट हियर -2y² - 2xy - 2xy + 2yz + 2xz। सो इट इज -2x² - 2y² - 2xy - 2xy बिकम्स -4xy + 2yz + 2xz। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज वी हैव टू सब्सट्रैक्ट 3l × l - 4m + m फ्रॉम 4l × 10m - 3m + 2l। 4l हमें इस नंबर में से इसे माइनस करना है, सो वी हैव टू सॉल्व दिस वन फर्स्ट। सो 4l × 10m - 3m + 2l माइनस वी हैव टू सब्सट्रैक्ट इट, सो राइट पुट हियर माइनस साइन 3l × l - 4m + 5m। 4 × 40 ln - 4³ (12lm) + 4² (8l)² देन माइनस साइन है तो इस ब्रैकेट में के सारे साइन चेंज हो जाएंगे, प्लस होगा माइनस होगा, माइनस है प्लस हो जाएगा और प्लस हो माइनस हो जाएगा। 3l × l = 3l² माइनस माइनस बिकम्स प्लस, 3² = 12lm